सलाम नमस्ते, मैं हूं आपके साथ आकांक्षा और आप देख रहे खामोश दस्तक। आइए रुक करते हैं आज की कुछ ताजा खबर की ओर। मरकजी बैतुल माल शहर उज्जैन की जानिब से बड़ी मस्जिद मिल्कीपुरा में सिलाई एवं कंप्यूटर ट्रेनिंग सेंटर का शुभारंभ मध्य प्रदेश वक्फ बोर्ड के चेयरमैन डॉक्टर सनवर पटेल एवं वक्फ बोर्ड डायरेक्टर फैजान खान द्वारा फीता काट कर किया गया। इस अवसर पर प्रमुख रूप से मिल्कीपुरा बड़ी मस्जिद कमेटी के सदर शेख इलियास, छोटी मस्जिद कमेटी के सदर रईस खान, ठेकेदार मोहम्मद यूसुफ भाई चूड़ी वाले, अब्दुल रऊफ, अब्दुल सबूर, शाबिर शाह, जावेद छिपा, राजा खान, फोटोग्राफर दर्पण फोटो स्टूडियो शाहिद खान सहित बड़ी संख्या में कमेटी के लोग उपस्थित थे। वहीं दूसरी ओर बैतुल मॉल कमेटी के सदर जनाब अब्दुल रशीद साहब, फिरोज भारती, अब्दुल अजीज गाजी, अदीब खान, फिरदौस खान, परवेज भाई जिम वाले, वरिष्ठ पत्रकार शमशाद खान आदि उपस्थित थे। कार्यक्रम का सफल संचालन शाहिद भाई नागौरी ने किया। आभार फिरोज भारती ने माना। इस अवसर पर फिरोज भारती और शाहिद नागौरी ने संयुक्त रूप से बताया कि इस केंद्र में सिलाई के साथ साथ कंप्यूटर क्लासेस भी लगाई जाएंगी। साथ ही हज पर जाने वाले लोगों को हज पर जाने के तरीके बताए जाएंगे। वहीं 2026 से हज पर जाने वाले लोगों के निःशुल्क फॉर्म यहां से जमा किए जाएंगे। इस पूरी खबर पर हमारे संवाददाता शमशाद खान ने मध्य प्रदेश वक्फ बोर्ड के चेयरमैन डॉक्टर सनवर पटेल से क्या कुछ कहा, आइए देखते हैं। चलो, मध्य प्रदेश वक्फ बोर्ड के चेयरमैन युवा डॉक्टर सनवर पटेल साहब हमारे बीच मौजूद हैं। आपने उज्जैन में एक सिलाई मशीन सेंटर जो कि बड़ी मस्जिद कमेटी की जानिब से किया गया, उसमें बैतुल माल कमेटी और दोनों ने मिलकर इसका पूरे प्रोग्राम को किस तरीके से अंजाम दिया गया है, ये अब सीधी सीधी बात करते हैं डॉक्टर सनवर पटेल साहब। बताया किस तरह का किया। देखिए, आज मिल्कीपुरा में जो बड़ी मस्जिद है उसके अध्यक्ष शेख इलियास साहब और बैतुल माल के अध्यक्ष रशीद भाई, दोनों संस्थाओं ने मिलकर बहुत ही नेक काम, बहुत ही पवित्र काम अपने हाथ में लिया है। हमारी ऐसी बहन बेटियां जिनको आत्मनिर्भर बनाया जा सकता है, जिनको अपने पांव पर खड़ा किया जा सकता है, ऐसी बहन बेटियों के लिए उन्होंने जो अच्छी तकनीक की सिलाई मशीनें हैं, इलेक्ट्रॉनिक सिलाई मशीनें हैं, और साथ ही जो परंपरागत ट्रेडिशनल हमारी उषा कंपनी की भी सिलाई मशीनें, उन दोनों को यहाँ पर एक प्रशिक्षण, एक हॉल बनाया शेख इलियास साहब ने, और उसमें 10 से अधिक मशीनों को निःशुल्क प्रशिक्षण के लिए आज एक प्रशिक्षण शिविर की शुरुआत की। साथ ही ऑनलाइन कंप्यूटर पर सिखाना और ऑनलाइन फॉर्म्स को निःशुल्क जमा करने की शुरुआत की। यही काम असली वक्फ का काम है। हम गरीब, जरूरतमंद, मिस्कीन लोगों के काम आए, लोगों को स्किल्ड बनाएं, उनको आत्मनिर्भर बनाएं, उनको अपने पांव पर खड़ा करें, समाज मजबूत हो, समाज का अंत्योदय हो। यही हुजूर पाक ने चाहा था। आज यही भारतीय जनता पार्टी के जो हमारे पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी है, उनका मुख्य वाक्य है कि अंत्योदय, जो समाज में अंतिम पंक्ति में खड़ा हुआ है उसके साथ हम कैसे खड़े हों। और वाकिफ ने तो अपनी संपत्तियों को वक्फ इसलिए किया है कि वह गरीब जरूरतमंदों के काम आए, परोपकार के कार्य आए, जन कल्याण के कार्य आए। तो यही जन कल्याण का कार्य शेख इलियास भाई और उनकी टीम, राशिद भाई और उनकी टीम कर रही है। मैं उनको आज के इस बहुत ही अच्छे कार्यक्रम के लिए बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ। ऊपर वाले से दुआ करता हूँ, ऐसे नेक काम, ऐसे पवित्र काम, ऐसी